हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक ठाक हूँ। ये देखो दो हमारे मिट्ठू है, एक छोटा है और एक बड़ा है। मी मिट्ठू, मी मिट्ठू, मी मिट्ठू आजा, मी मिट्ठू पप्पू दादा। ये देखो मिट्ठू, मिट्ठू खान आजा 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 आजा। मी मीठा खाना, मीठा खाना आजा। मी मिट्ठू खाने पपी। मी मिट्ठू, मी मिट्ठू, मी मिट्ठू खान। जी देखो ये हमारी गंदम भी पड़ी हुई है, साथ हम गांव से लेके आए हैं।